हेलो दोस्तों, तो आज फिर से आप लोग का ज्ञानोदय कोचिंग सेंटर में स्वागत है। आज हम जानेंगे क्या हिंदी टाइपिंग में आप लोग का किस तरह से करना है। सबसे पहले की बटन समझना बिल्कुल जरूरी है। ये डिस्प्ले पे ध्यान दीजिएगा, ये वीडियो को पूरा देखिएगा। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा, लाइक और सब्सक्राइब दोस्तों को शेयर जरूर कीजिएगा। सबसे पहले आज हम चलते हैं क्या कीबोर्ड। कीबोर्ड आपको मेरा डिस्प्ले पर भी दिखता होगा, देख रहे होइएगा कंप्यूटर पे जो है डिस्प्ले पे लगाए हुए हैं। तो देखते हुइएगा यहाँ 1 to 2 इम्पोर्टेंट आप लोग का है, वही बात करते हैं। सबसे पहले हिंदी के बात कर अगर करेंगे हिंदी के, हम फाइल में चलते हैं। आपको तो अभी हम दिखाते हैं आपको, जैसे कि ओपन कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए, दिख रहा होगा, ये देख रहे हैं होइएगा आपको। ये सब जो है यहाँ सिर्फ आपका की बटन जो कि आपको यूज करना है, किसमें? तो हिंदी में। यहाँ ध्यान दीजिएगा, इस पर ए ए ए जो देख रहे हैं, ए वाला ASDFA, जिसे इंग्लिश में टाइप करते हुएगा तब ASDFA पहले 4 वो, उसके नीचे बैक स्पेस रहता है। बैक स्पेस हम इसमें नहीं दिए हैं बैक, लेकिन पहले बटन इसमें समझिए। तो इसमें आपका ए है, ए बटन, ए रो जो है, ए रो, ए रो के अनुसार जो आप काम कीजिएगा, ए रो के अनुसार काम कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे देख रही है, देखते हुएगा ये इस पे लाइन खींच रहे हैं, तो ध्यान दीजिएगा। इस पर आपको ये ध्यान देना है, जैसे कि ए है, ए के मतलब क्या हिंदी में हम लिख सकते हैं, तो 2 चीज लिख सकते हैं आप। ए के मतलब जो है आप लिखिएगा, पाई आ जाएगा, शिफ्ट दबा के जो है लिखिएगा तब उसका पॉइंट आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद एस के मतलब क्या है, जैसे कि ए के बाद एस है, ए के बाद एस है। एक बार एस दबाइएगा तो आपको अ के मात्रा में 2 गो एकले आएगा। एक मात्रा चाहिए तो आपको शिफ्ट के साथ दबाना होगा, ठीक है। डी के मतलब क्या हुआ, एक बार दबाइएगा तो कह रहा है कि क आएगा, शिफ्ट के साथ दबाइएगा तो आधा क आएगा। इस तरह से यहाँ पे क्या है, अलग अलग सबका मात्रा है, जो कि ये समझिएगा यहाँ पे दिया हुआ है। तो कहने का मतलब क्या है, अगर आप इरेजर हमारे पास है, इसे हम इरेजर से मिटाइए, मिटा भी सकते हैं, ये पूरे मिट जाएगा। इस तरह से पेंट है। तो इस तरह से हम लोग क्या करेंगे, अलग अलग जो है, तो यहाँ पे अलग अलग जो है, यहाँ पे देखते हुइएगा अलग अलग डिस्प्ले है, जिसके द्वारा हम लोग यहाँ पे देखेंगे। इसमें इसमें अगर देखेंगे, यहाँ पे देख रहिएगा, इसमें हिंदी का पूरा फॉन्ट है, हिंदी का पूरा फॉन्ट है, जो कि हिंदी का जिस तरह से टाइप कीजिएगा इसमें, जैसे कि यहाँ पे अगर यहाँ पे देखते हुइएगा, देखिएगा, जूमिंग करके देखिएगा आप लोग अपना मोबाइल में, इसमें अलग अलग तरह के हिंदी के टाइपिंग, हिंदी के बटन के अनुसार किस तरह से करेंगे उस तरह से यहाँ तक होगा। जैसे यहाँ देखिए, ठीक है। तो इसमें पता आपको चल जाएगा, जैसे ASDF है तो ए से क्या लिखाएगा, बी से, तो ए ध्यान रखिएगा, ए आपका रो जो है, ए रो, इस रो पे ध्यान दीजिए, इसके ए रो पे ध्यान दीजिएगा। उसके बाद रो जो है, इसके बाद तो इसको जो है से आप जो है से उसके ऊपर कर सकते हैं, और नीचे इसके बाद वाला जो है, इसके नीचे इसके बाद वाला जो है, इसके बाद वाला देखते हुइएगा, ये आपका ए रो जो है, ए रो पे अगर ध्यान आप रखिएगा, जैसे कि आप करिएगा टाइपिंग करते हुए ASDF है, उसके बाद जो है से उंगली रखता है, अंगूठा आ जाएगा बैक स्पेस पे, उसका सेमी कॉलम JKL। अब यहाँ पे इसकी तरह से भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे अक्षर ध्यान देना है, जो कौन सा अक्षर जो किसके से लिया है। जैसे कि आप अगर अथी कीजिएगा, सबसे पहले ये रो पे ध्यान दीजिएगा, जो हम हाईलाइटेड कर दिए हैं, इस पे ध्यान। उसके बाद उसके ऊपर है, ओपे पे ध्यान देना है। ऑपर में क्या हो गया आपको, Q हो गया, W हो गया, E हो गया, R हो गया, T हो गया, Y हो गया, U हो गया, I हो गया, O हो गया, P हो गया। इसके बाद ये ब्रैकेट है, जानते हैं जो मिडिल ब्रैकेट, बिग ब्रैकेट, एक तो दबाइएगा, एक बार लिखा जाएगा। उसके ऊपर वाला चाहिए
तो आपको शिफ्ट के साथ दबाइएगा तो आ जाएगा। ठीक है, तो ये आपको अपर हो गया। ठीक है, नीचे में जो है उसका डाउन वाला याद कर लीजिए। उसके डाउन में क्या है, ए के डाउन में जेड है, एक्स है, सी है, भी है, ठीक है, एन है, एम है, इस तरह से अलग अलग है। तो इस तरह से अलग अलग है तो याद रख लेंगे। तो ये सब आपको थोड़ा याद करना होगा। ठीक है, डिस्प्ले पर जो देख रहे हैं ये सब आपको याद करना होगा। जब तक याद नहीं कीजिएगा तो तब तक नहीं होगा। ध्यान में रखना होगा थोड़ा सा। आप लोग देखिएगा, ये सब आपको याद रखना होगा। दोस्तों ये सब जो है कीवर्ड है, ये की याद रखिएगा तो आपको टाइपिंग करने में इजीली होगा। आप आसानी से जो अपना टाइप कर सकते हैं, कोई दिक्कत आपको नहीं होगा। ठीक है, दिखता होगा पूरा फुल डिस्प्ले में इस तरह से। देखिए, याद रखिएगा, इसमें आपको यहाँ से दिखता होगा, ध्यान दीजिए। ये सब ASDF जो है, SDF है, इतना एक बार ध्यान रखिएगा। तो इंग्लिश में आप लोग टाइपिंग किए हुए, उसके बाद सेमी कॉलम, ठीक है, JKL, इतना एक बार में ध्यान दीजिए। ठीक है, जैसे सेमी कॉलम, जैसे देखिए धन एल से क्या लिखा जाता है, एल छोटका एल, बड़ा एल, दोनों दिया। कीबोर्ड पे ध्यान दीजिए, कीबोर्ड आपको आप ही लोग के लिए है। तो ये अक्षर जो है ध्यान, जैसे एच से क्या लिखाएगा हिंदी में, देखिए जी से क्या ह लिखाएगा, उसी का ह का आधा जो है ह लिखा जाएगा। इस तरह से अलग अलग जो है हम लोग लिखेंगे। लग रहा है जो आप लोग को वीडियो को देखिएगा, ध्यान से देखिएगा। ठीक है, यहाँ पे देखते हुएगा ये इस वीडियो में ओनली आपको हिंदी समझाने के लिए किया गया है, इस पे ध्यान दीजिएगा। उसके बाद उसके ऊपर नंबर है, तो नंबर से भी प्लस माइनस और नंबर से भी क्या क्या होता है, ठीक है, कौन सा अक्षर मिलेगा ये लिखा हुआ। ठीक है, इस तरह से हम लोग क्या करेंगे, बारीकी ढंग से लिख पाएंगे। ठीक है, इस तरह देख रहे हैं अक्षर से, अक्षर को आपको ध्यान लाना ही होगा। ज्यादा ही अति हो गया, इसको आपको ध्यान लाना ही होगा। ध्यान एक बार ले आइएगा तो आपको इजीली वे से आप समझ सकते हैं, इजीली वे में समझ सकते हैं। ठीक है, अदरवाइज कहीं समझने में अगर प्रॉब्लम होगी तो बताइएगा। इस चैनल पे ज्ञानोदय को मतलब चैनल पे आपको हर तरह के टाइपिंग का टेस्ट मिलेगा, और बिहार वेल्ट्रॉन जिस तरह से जो वेबसाइट पे पूछेगा उसी वेबसाइट से बताया जाएगा। लेकिन भाई आपको अक्षर थोड़ा ज्ञान होना चाहिए, कौन अक्षर कहाँ पे होगा, ये अगर आपको हो जाता है तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ठीक है, अगर ये ध्यान में रख लेते हैं तो आपको कहीं पे कोई दिक्कत नहीं होगा, थोड़ा ध्यान में रखना ही होगा। ठीक है, इस तरह से दोस्तों हमको लग रहा है आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा, तो लाइक और सब्सक्राइब दोस्तों को शेयर जरूर कीजिए। सबसे पहले अक्षर जो है डिस्प्ले पर दिख रहे हैं, आप लोग उतार लीजिएगा, और उतारने के बाद जो है थोड़ा सा ध्यान रख लीजिएगा। कहीं भी टाइपिंग करते हैं तो ध्यान रखिए, पहले ये वाला रो को ध्यान रखना है। ठीक है, ये वाला रो को आपको ध्यान रखना है। ये वाला रो जो ध्यान रखिएगा SDF है, इसके बाद जो है सेमी कॉलम LKJ, इस तरह से ध्यान रखिएगा सब। उसके बाद ऑपर इसे स्टॉप बटन इसे कहते हैं, लेकिन हम लोग टॉप ऊपर और बटन नीचे वाला। ठीक है, आप लोग ऑपर वाला मान लीजिएगा, QWE माइंड सेट करना पड़ता है, TY ऑपर वाला हो गया, और E के नीचे वाला ZXCV, ठीक है, और BNA आपका डाउन वाला हो गया। उसके नीचे रहता है बैक स्पेस रहता है, ध्यान देखते हुइएगा। बैक स्पेस पे आपका क्या हो जाता है, तो थम आ जाता है, अंगूठा जो है आ जाता है। दोस्तों ये वीडियो अगर अच्छा होगा तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो आपको मिलता रहे। जय हिंद, जय भारत।